क्या आपको पता है कि ओशन मतलब सी वो हमेशा ब्लू कलर के क्यों होते हैं? क्या आपको पता है कि सूरज जिसे आप रोज के रोज देखते हैं मतलब सन वो हमेशा रेड कलर का क्यों होता है? और क्या आपको पता है कि ज्यादातर एरोप्लेन जिनमें आप सफर करते हैं वो व्हाइट कलर के क्यों होते हैं और किसी कलर के क्यों नहीं? तो आज के इस वीडियो में मैं आपको ऐसे फैक्ट बताऊंगा जिन्हें सुनकर आप कहेंगे ऑसम ब्रो। तो बने रहिए वीडियो के लास्ट तक और इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और उसके बाद आप हक्के बक्के हो जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फैक्ट नंबर 5, समुद्र मतलब सी और ओशन जो आप देखते हैं उनका पानी नीला ही क्यों होता है? सूरज की सफेद किरणें समुद्र पर गिरती हैं और आप जानते हैं कि सफेद रंग 7 रंगों से मिलकर बना होता है जो रेनबो के रंग भी होते हैं, यानी वॉयलेट, पर्पल, ब्लू, ग्रीन, येलो, ऑरेंज एंड रेड। सफेद रंग में मौजूद इन 7 रंगों में से लाल, पीला और हरा रंग समुद्र एब्सॉर्ब कर लेता है क्योंकि इनकी वेवलेंथ लंबी होती है, जबकि नीले रंग की वेवलेंथ छोटी होती है। इसलिए नीला रंग परिवर्तित होकर मतलब चेंज होकर बाहर आता है। इस परिवर्तन मतलब चेंज के कारण ही समुद्र का रंग नीला दिखाई देता है। सिंपल वर्ड में कहा जा सकता है कि समुद्र द्वारा सूरज की सफेद किरणों में से ज्यादातर रंगों को एब्सॉर्ब कर लेने के कारण और नीले प्रकाश को चेंज करने के कारण समुद्र के पानी का रंग नीला दिखाई देता है, जबकि पानी का कोई रंग नहीं होता, मतलब पानी कलरलेस होता है। इसके बावजूद नीला रंग दिखाई देता है क्योंकि उसकी वेवलेंथ कम होती है। फैक्ट नंबर 4, क्या आप जानते हैं कि अर्थ को अपनी लाइट से रोशन करने वाला सूर्य लाल क्यों होता है? सूर्य लाल क्यों दिखाई देता है? सुबह और शाम सूरज को देखने पर उसका रंग एकदम लाल नजर आता है। इसका कारण भी 7 रंगों से जुड़ा हुआ है। सूरज की किरणों में 7 रंग होते हैं जो रेनबो में भी पाए जाते हैं, यानी पर्पल, ब्लू, ग्रीन, येलो, ऑरेंज एंड रेड। सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूरज हॉरिजॉन के काफी करीब होता है, इसलिए सूरज की किरणों को एटमॉस्फेयर के एक लार्ज एरिया को पार करना पड़ता है। इस बहुत लॉन्ग रीजन के पार करने के दौरान सूरज की किरणों में मौजूद 7 रंगों में से ज्यादातर रंगों का बिखराव हो जाता है और केवल लाल रंग इतने बड़े एटमॉस्फेयर को पार करके हमारी आंखों तक पहुंच पाता है। क्योंकि लाल रंग की वेवलेंथ ज्यादा होने की वजह से उसका वायुमंडल मतलब एटमॉस्फेयर में बिखराव सबसे कम होता है, इसलिए सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य लाल रंग का दिखाई देता है। ये लाल रंग का सूरज आपको भी नई उम्मीद से भर देता होगा ना। फैक्ट नंबर 3, क्या आप जानते हैं इतने सारे रंगों वाला रेनबो बनता कैसे है? जिस सन के प्रकाश को हम सफेद समझा करते हैं, असल में वो 7 अलग अलग रंगों से मिलकर बना होता है, जिसे प्रिज्म की मदद से भी देखा जा सकता है। इंद्रधनुष रेनबो बनने में बारिश की छोटी बूंदों का बहुत बड़ा हाथ होता है, क्योंकि ये बूंदें प्रिज्म की तरह ही काम करती हैं। एक छोटी सी बूंद में 2 सरफेसेस होते हैं। सन का प्रकाश जब बूंदों के अंदर प्रवेश करता है तो पहले सरफेस से टकराकर थोड़ा झुक जाता है। ऐसा होने पर सूरज के प्रकाश में मौजूद 7 रंग बूंद में प्रवेश के बाद झुक जाते हैं और दिखाई देने लगते हैं। इसके बाद जब सूर्य के प्रकाश में अलग अलग हो चुके रंग दूसरी सतह मतलब दूसरे सरफेस से बाहर निकलते हैं तो फिर से थोड़ा थोड़ा झुक जाते हैं। ऐसे में एक रंग की स्ट्रिप दूसरे रंग से अलग हो जाती है और इस तरह 2 बार झुकने के कारण ही आसमान में हमें रंगीन धनुष जैसी शेप दिखाई देने लगती है, जिसे हम रेनबो भी कहते हैं। फैक्ट नंबर 2, क्या आपको पता है कि वर्ल्ड की सबसे ओल्डेस्ट भाषा कौन सी है? आइए जानते हैं वर्ल्ड की सबसे ओल्डेस्ट भाषा कौन सी है। रिकॉर्ड के अनुसार दुनिया में लगभग 6809 मतलब 6809 भाषाएं बोली जाती हैं, परंतु कई भाषाओं के लुप्त होने के साथ साथ इन्हें बोलने वालों की संस्कृति भी समाप्त होती जा रही है। संसार की सबसे प्राचीन भाषा कौन सी है? दुनिया की सबसे पुरानी भाषा है संस्कृत। हिंदू धर्म में संपन्न होने वाले सभी शुभ काम जैसे शादी, हवन के वेद मंत्र के पाठ की भाषा संस्कृत ही होती है और बौद्ध धर्म तथा जैन मत के भी कई महत्वपूर्ण ग्रंथ संस्कृत में ही लिखे गए हैं। आज भी हिंदू धर्म में अधिकतर यज्ञ या पूजा संस्कृत में ही संपन्न होते हैं, पर वर्तमान समय में संस्कृत बोलने के स्थान पर ये केवल पूजा पाठ में ही प्रयुक्त होती है। दुनिया भर में बोले जाने वाली ज्यादातर भाषाएं जैसे सिंधी, पंजाबी, नेपाली, हिंदी, अंग्रेजी, मराठी आदि संस्कृत से ही उत्पन्न हुई है। मतलब ये सारी भाषाएं संस्कृत से ही उत्पन्न हुई है। कहा जाता है कि संस्कृत भाषा लगभग 5000 साल पहले से प्रचलन में है। संस्कृत भाषा उत्तराखंड की दूसरी राजभाषा है। ये वाला फैक्ट आपको सुन के बहुत मजेदार लगा होगा कि उत्तराखंड की दूसरी राजभाषा संस्कृत ही है।
फैक्ट नंबर 1, ज्यादातर हवाई जहाज सफेद रंग के ही क्यों होते हैं? आइए जानते हैं ज्यादातर हवाई जहाज सफेद रंग के ही क्यों होते हैं। हवाई जहाज का नाम सुनकर आपके ध्यान में क्या आता है? बादलों के पार ऊंची उड़ान और एरोप्लेन में बैठने का रोमांच, यही ना? लेकिन क्या आपने कभी एरोप्लेन के रंग पर गौर किया है या फिर हवाई जहाज के सफेद रंग के अलावा किसी और रंग में इमेजिन किया है? शायद नहीं। ऐसे में क्यों ना आज ये जाने कि हवाई जहाज का रंग ज्यादातर सफेद ही क्यों होता है। तो चलिए हवाई जहाज के सफर के रोमांच में ये रोमांचक जानकारी भी जोड़ लेते हैं। अधिकतर हवाई जहाज सफेद रंग के ही क्यों होते हैं? हवाई जहाज का रंग सफेद रखने के पीछे साइंटिफिक एंड इकोनॉमिक बहुत सारे कारण हैं। ये पहले जानते हैं साइंटिफिक रीजंस को। सफेद रंग के एरोप्लेन को गर्म होने से बचाता है, मतलब सफेद रंग एरोप्लेन को गर्म होने से बचाता है। ये तो आप जानते हैं कि प्लेन को ज्यादा समय धूप में ही रहना पड़ता है। सन की रेस सीधे उस पर पड़ती हैं। इन रेस में इंफ्रारेड रेस भी शामिल होती हैं जो बहुत ज्यादा गर्मी पैदा करती हैं। ऐसे में सफेद रंग प्लेन को इस गर्मी से बचाता है क्योंकि सफेद रंग अच्छा रिफ्लेक्टर होता है जो सन की रेस को 99% तक रिफ्लेक्ट कर देता है, जिससे हवाई जहाज गर्म होने से बचता है। विजिबिलिटी, बाकी रंगों की तुलना में सफेद रंग की विजिबिलिटी ज्यादा होती है, जिसके कारण सफेद रंग के हवाई जहाज आसमान में आसानी से दिख जाते हैं, जिससे एक्सीडेंट से बचाव भी होता है। डेंट और क्रैक आसानी से दिख जाते हैं। सफेद रंग में डेंट और या क्रैक आसानी से दिख जाते हैं। ऐसे में प्लेन की सुरक्षा में सफेद रंग मदद करता है। वेट होता है कम, बाकी रंगों की तुलना में सफेद रंग का वेट कम होता है, इसलिए प्लेन में सफेद रंग करने पर प्लेन का वजन ज्यादा नहीं बढ़ता है, जबकि दूसरे रंग करने पर प्लेन का वजन बढ़ सकता है। आइए अब जानते हैं इकोनॉमिक रीजन क्या है इसके पीछे। रीसेल वैल्यू ज्यादा होती है। सफेद रंग के हवाई जहाज की रीसेल वैल्यू ज्यादा होती है। ऐसे में सफेद रंग का हवाई जहाज ही फायदे की डील साबित हो सकता है। पेंट का खर्च, हवाई जहाज को सफेद की बजाय दूसरे रंग से रंगवाने का खर्च भी बहुत ज्यादा आ सकता है, जबकि सफेद रंग का खर्च काफी कम आता है। टाइम की बर्बादी, हवाई जहाज पर कोई दूसरा रंग करवाने में टाइम भी बहुत ज्यादा लग सकता है, लगभग 3 से 4 हफ्ते का समय। इसे टाइम की बर्बादी समझा जाता है। लंबे समय तक टिकाऊ, सफेद रंग धूप में रहते हुए भी लंबे समय तक एक सा बना रहता है, जबकि दूसरे रंग धूप में जल्दी खराब होने लगते हैं। ऐसे में सफेद रंग करवाना ही फायदेमंद नजर आता है। फ्यूल का कम कंजप्शन, सफेद रंग के बजाय दूसरे रंग करवाने पर हवाई जहाज का वेट बढ़ जाता है, जिसके कारण फ्यूल का कंजप्शन भी बढ़ता है, जबकि सफेद रंग करने से प्लेन के वेट पर ज्यादा असर नहीं पड़ता है, जिससे फ्यूल का कम कंजप्शन होता है और कंपनी का खर्चा बढ़ने से बच जाता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं नई वीडियो डालूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे और मेरी वीडियो को आप सबसे पहले देखें। और कमेंट कर दीजिएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा, और अगर आपको किसी टॉपिक की वीडियो चाहिए तो भी आप कमेंट कर सकते हैं। और इस वीडियो को शेयर तो जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपकी तरह नॉलेज और लोगों को भी होनी चाहिए।